अस्सलाम वालेकुम राजपूत साहब, क्या हाल है? ठीक ठाक हैं? जी वालेकुम अस्सलाम। बिल्कुल ठीक ठाक अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र। आप सुनाएं? शुक्र, ठीक ठाक। तो आप आज यहाँ पर कैसे? जी इधर ये जानवरों के लिए बरसीम का चारा थोड़ा सा बीजा था, उसका मुआयना कर रहा हूँ। और साथ ये हमारी गंदम है, साथ इसको स्प्रे वगैरह करनी है, उसके लिए मुआयना करने आया था कि कौन सी जड़ी बूटी की स्प्रे लानी है। तो यहाँ पर इन चीज़ों के लिए आया। जी, तो इसका मतलब है माशाल्लाह आपने जानवर रखे हुए हैं। जी बिल्कुल, आपकी दुआ से बहुत से जानवर रखे हुए हैं। जी, तो कितने तकरीबन जानवर आपने रखे हुए हैं? तकरीबन भैंसें और बकरियां वगैरह तकरीबन 20 के करीब जानवर हैं आपके पास। माशाल्लाह माशाल्लाह, ये तो तकरीबन एक छोटा डेयरी फार्म ही हो गया। जी बिल्कुल, डेयरी फार्म बन जाता है तकरीबन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, रब्बुल जलाल के फजल करम और शुक्र के साथ नईम खालिद और मेरे साथ ये हैं राजपूत साहब आपकी खिदमत में हाजिर हैं अपनी एक नई वीडियो के साथ। तो जैसा कि राजपूत साहब ने याद करवाया कि डेयरी फार्म का आज से कोई तकरीबन 2-3 हफ्ते पहले की बात है कि हम गए थे उकाड़ा, मामू जान मेरे साथ थे। उकाड़ा में हमने एक डेयरी फार्म का विज़िट किया था, तो उस डेयरी फार्म की वीडियो मैं आपके साथ शेयर करूंगा। तो मामू जान मेरे साथ थे, उन्होंने बताया था कि ये एशिया का सबसे बड़ा डेयरी फार्म है। तकरीबन 140 मुरब्बा पर वो डेयरी फार्म मुहित है, यानी 140 मुरब्बा और एक मुरब्बे में 25 एकड़ तकरीबन होते हैं। तो आप खुद अंदाज़ा लगा लें कि वो कितना बड़ा डेयरी फार्म है। जी, तो वो डेयरी फार्म वो जायदाद थी एक सिंह सरदार की। सिंह सरदार वो पाकिस्तान बनने के बाद, पार्टीशन के बाद इंडिया में चले गए थे, तो उनकी जायदाद गवर्नमेंट के कब्ज़े में आ गई थी। तो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने वहाँ पर एक डेयरी फार्म कायम किया था। ये वही डेयरी फार्म है। तो आइए उस डेयरी फार्म का विज़िट करते हैं, आपके साथ भी शेयर करते हैं। जी, तो नाज़रीन, किस्सा कुछ यूँ है कि चंद हफ्ते पहले गए थे एक शादी पर उकाड़ा, और वहाँ से वापसी पर हमने ये डेयरी फार्म देखा। सुना तो बहुत था इस डेयरी फार्म के बारे में, लेकिन यहाँ जाने की ख्वाहिश हुई, हम गए तो वाकई देखने पर पता चला कि ये हमारी सोच से भी बहुत बड़ा है डेयरी फार्म। इस डेयरी फार्म पर मौजूद थे बहुत से जानवर, बहुत सी नस्लों के जानवर और नस्ली जानवर, अच्छे जानवर। भैंसें भी बहुत ही प्यारी और बहुत सी नस्ली भैंसें थीं। उसके अलावा गाय और बैल जो हैं वो भी बहुत ही नस्ली और आला नस्ल के जो जानवर थे वो वहाँ पर मौजूद थे। बैल, गाय और भैंसों को छोड़कर इनके अलावा और भी बहुत से जानवर वहाँ पर पाले गए थे। और चूँकि रकबा बहुत ज़्यादा था, 140 मुरब्बा यानी 140 ज़रब 25 एकड़, आप खुद हिसाब लगा लें कि ये कितना ज़्यादा रकबा बनता है। तो इतने रकबे में बहुत ज़्यादा जानवर रखे गए थे। वहाँ पर बतखें थी, बतखें भी बहुत सी नस्लों की थी, आपके सामने है। इसके अलावा जनाब गाय की नायाब नस्लें थीं, साहिवाल नस्ल की गाय थी, और उसके अलावा ऑस्ट्रेलियन गाय थी, ऑस्ट्रेलियन बैल थे। हर किस्म का तकरीबन वहाँ पर ये पालतू जो मवेशी होते हैं वो वहाँ पर मौजूद थे। और बहुत ज़्यादा जो है हैरान कर देने वाली चीज़ें हमने वहाँ पर देखी थी।
जैसे जैसे आगे चलते हैं मैं आपके साथ शेयर करता रहूँगा, और भी बहुत सी अभी बाकी हैं, और भी बहुत सी हैरान कुन चीज़ें थी जो वहाँ पर मौजूद थी, वो भी इस वीडियो में मौजूद हैं। तो जुड़े रहिएगा इस वीडियो के साथ एंड तक, आपको बहुत मज़ा आने वाला है क्योंकि वीडियो में बहुत सी इंटरेस्टिंग चीज़ें अभी बाकी हैं। उधर जगह जगह इस तरह के बोर्ड लगे हुए थे जिन पर हदायत लिखी गई थी जानवरों के लिए, जानवर को पालने वालों के लिए हदायत लिखी गई थी कि इन जानवरों को कैसे हैंडल किया जाए, कहाँ पर कैसे क्या करना है, ये सारी इंस्ट्रक्शंस वहाँ पर बोर्ड्स पर मौजूद थी। और एक बड़ी ही आला इमारत थी और हर चीज़ की पार्टीशन थी, हर जानवर की नस्ल वाइज उनको जो है अलग अलग क्लासिफिकेशन करके उनको रखा गया था अलग अलग केबिनों में, अलग अलग जगहों पर। तो हर एक यानी कि पार्टीशन बनी हुई थी हर एक जानवर की नस्ल की अलग अलग। जी तो इस वक्त हम और आप मौजूद हैं यहाँ पर जनाब। ये सेक्शन है जानवरों का चारा काटने के लिए। यहाँ पर टोका मशीनें लगाई गई हैं और टोका मशीनें भी हमारे लिए हैरान कुन थी क्योंकि ज़िंदगी में पहली बार इतनी बड़ी टोका मशीनें और उनकी छुरियाँ, वो चीज़ें हम पहली बार देख रहे थे इतनी बड़ी बड़ी। तो ये आपके सामने है। तो ज़ाहिर है इतना बड़ा डेयरी फार्म है तो ज़ाहिर है उसके लिए इतनी बड़ी बड़ी मशीनों की ज़रूरत थी। आपके सामने वहाँ डेयरी फार्म पर ऐसे बहुत से ट्यूबवेल थे जो कि जानवरों को और वहाँ पर मौजूद ज़मीनें जो हैं जानवरों की, वहाँ पर पानी पहुँचाने के लिए ट्यूबवेल लगे। और सबसे हैरान कौन चीज़ ये है जो आखिर में आपको दिखा रहा हूँ, वहाँ पर शुतुरमुर्ग थे और शुतुरमुर्ग मौजूद थे जनाब। हमने शुतुरमुर्ग भी देखे और उनके अंडे, बड़े बड़े अंडे वो भी देखे थे। वो आपके साथ ये भी वीडियो शेयर करूँगा। तो बहुत सी नायाब नस्ल के जानवर वहाँ पर मौजूद थे और एक वाकई ही विजिट के काबिल वो जगह थी जहाँ पर हम गए थे। 150 मुरब्बा हो गया। जी तो दोस्तों, उम्मीद है आपको हमारी आज की ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो लाइक्स और कमेंट्स ज़रूर कीजिएगा जी, क्योंकि आपके कमेंट्स और आपका फीडबैक हमारे लिए हौसला अफजाई है जी। और अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो इसी तरह की इंटरेस्टिंग और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस मैं लाता रहता हूं। तो ऐसी वीडियोस देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और साथ मौजूद बेल आइकन लाजमी दबाइएगा ताकि आपको हर नई आने वाली वीडियो की अपडेट मिलती रहे। तो आज के लिए बस इतना ही। आपके लिए बहुत सी दुआएं, बहुत सा प्यार। अपनी दुआ में याद रखिएगा। अगली वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़, अल्लाह निगहबान।